अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं जवेद इकबाल, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेडिकल इन्फो के। अच्छा दोस्तों, आप नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। मुझे दोस्तों आज की हमारी जो मेडिसन है वो है पल्मोनल कफ सिरप। इसके बारे में जानते हैं। ये 120 मिलीलीटर पर मुश्तमिल होता है। इसकी कंपनी है CCL। उसके बाद इसकी प्राइस है 105 रुपये। अच्छा दोस्तों, आज इसके बारे में जानते हैं, इसके नुकसानात, फ़ायदे, इस्तेमालात जानते हैं इस वीडियो में। अच्छा, जो इसमें फार्मूले पाए गए हैं वो उनके बारे में आपको बताते चलें। क्लोरोफिलमाइन इसमें 5 mg पाया गया है। टर्पाइन हाइड्रेट 10 mg पाया गया है। पोटाशियम बायोकार्बोनेट 0.1 mg पाया गया है। अमोनियम क्लोराइड 25 mg पाया गया है। मेथाइल 1 mg पाया गया है। इमानियोपैथिलाइन 32 mg पाया गया है। पोटाशियम सल्फोनेट 5 mg पाया गया है। पोटाशियम सिट्रेट 0.1 mg पाया गया है। अच्छा दोस्तों, इसमें 10 फार्मूले पाए गए हैं। अच्छा, चलते हैं इसके यूजेस की तरफ। ये एक एंटी हिस्टामाइन है जो एलर्जी की अलामत जैसे कि खारिश, छींकें, नाक बहना, खांसी या पानी वाली आँखें को दूर करने के लिए इस्तेमाल होता है। ये हमारे जिस्म के ज़रिए तैयार करदा हिस्टामाइन को रोक कर काम करता है। ये कुदरती मादे एलर्जिक रद्दअमल के इलामात को ज़ाहिर करता है। पल्मोनल सिरप की एक ख़ास बात यह है कि इसको आप प्रेगनेंसी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब कि अगर कोई ख़वातीन प्रेगनेंट हैं तो इस्तेमाल कर सकती हैं। अच्छा दोस्तों, ये थे इसके यूजेस। आप चलते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट की तरफ जाते हैं। अगर आप पल्मोनल सिरप इस्तेमाल करते हैं तो इसके नुकसानात क्या हो सकते हैं जानते इस वीडियो में। नाक से खून आना या उल्टी आना, और आपको नींद आ सकती है, और इसके बाद आपके मैदे में जलन हो सकती है। ये थे दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट। अच्छा दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँचती रहे। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।